अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं डॉक्टर बलजीज़। कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ कि आप ठीक होंगे। दोस्तों, आज मैं आपको अपने चैनल में खुशामदीद करता हूँ। दोस्तों, हमें सर्दियों के मौसम में बहुत ज़्यादा कफ़ आ रही होती है। इतनी कफ़ आ रही होती है कि नाकाबिले बर्दाश्त होती है, और साथ ही साथ हमारी कफ़ में, हमारी खांसी में जो सा म्यूकस है, वो जो रेशा वगैरह है, वो ग्रीन कलर का होता है। तो हम इसके लिए कभी कोई मेडिसिन खा रहे होते हैं, कभी हम इसके लिए कोई टैबलेट खा रहे होते हैं। अगर इससे हमें रिलीफ नहीं मिल रहा, तो इसके लिए आज मैं आपको होम्योपैथिक की बहुत अच्छी मेडिसिन कार्बो एनिमैलिस के बारे में बताऊंगा। दोस्तों, आपने होम्योपैथिक मेडिसिन कार्बो एनिमैलिस को 30 पोटेंसी में सुबह शाम खाली पेट 2-2 कतरे डायरेक्ट टंग 4 से 5 दिन लाजमी इस्तेमाल करने हैं। अगर आपको इससे आराम लगे तो आपने इसको आगे भी कंटिन्यू करना है। दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो ज़रूर लाइक कीजिएगा। खुदा हाफिज़।